गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम पढ़ेंगे रीड द साउंड ऑफ वॉवेल ए। रीड द साउंड ऑफ वॉवेल ए। तो स्टार्ट करते रीडिंग। आर ए जी रेग रेग रेग। आर ए जी रेग रेग रेग। देखो मैंने यहाँ पे आर कैसे लिखा है, 3 लाइन में, ए लिखा है 2 लाइन में और जी 3 लाइन में लिखा है। प्रॉपर लाइन में आपको लिखना है, जैसे टीचर ने लिखा है वैसे आपको भी लिखना है। पहला लेटर कैपिटल होगा और बाकी की जो 2 लेटर्स है वो स्मॉल रहेंगे। मतलब देखो यहाँ पे सब पहला जो फर्स्ट लेटर है वो सब स्मॉल लेटर से दिख रहे हैं सबको। ये जो फर्स्ट लेटर्स है वो स्मॉल लिखने हैं और बाकी जो लेटर्स होंगे वो हमको स्मॉल लेटर्स लिखने हैं। पहला लेटर है वो कैपिटल लिखना है और जो बाकी के लेटर्स है वो हमें स्मॉल में लिखनी है। ओके, तो आपको भी वैसे ही लिखना है। चलो रीडिंग करेंगे। आर ए जी रेग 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 रेग। आर ए जी रेग रेग। टी ए जी टैग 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 टैग। टी ए जी टैग टैग टैग। डब्ल्यू ए जी वेग वेग वेग। डब्ल्यू ए जी वेग वेग वेग। डी ए डी डेड डेड डेड। डी ए डी डेड डेड डेड। डी ए डी डेड डेड। नेक्स्ट एल ए डी लेड लेड लेड। एल ए डी लेड लेड लेड। नेक्स्ट देखेंगे पी ए डी पैड पैड पैड। पी ए डी पैड पैड पैड। नेक्स्ट देखेंगे एस ए डी सैड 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 सैड। एस ए डी सैड सैड सैड। नेक्स्ट सी ए एन कैन कैन कैन। सी ए एन कैन कैन कैन। तो फिर से वन टाइम रीडिंग करेंगे, देखो लेट्स स्टार्ट। आर ए जी रेग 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 रेग। टी ए जी टैग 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 टैग। डब्ल्यू ए जी वेग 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 वेग। डी ए डी डेड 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 डेड। एल ए डी लेड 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 लेड। पी ए डी पैड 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 पैड। एस ए डी सैड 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 सैड। सी ए एन कैन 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 कैन। आपको 2 टाइम होमवर्क करना है और 3 टाइम रीडिंग करना है। ओके बच्चों, बाय, थैंक यू।